अल्मोड़ा में मौसम विभाग के अलर्ट के बाद शुक्रवार को अचानक मौसम ने करवट ली और झमाझम बारिश शुरू हो गई। पिछले कई दिनों से गर्मी से परेशान लोग बारिश से राहत महसूस कर रहे हैं। बारिश से तापमान में गिरावट आई और पूरे क्षेत्र में ठंडक छा गई। वहीं किसानों के लिए भी ये बारिश फायदेमंद साबित हो रही है। खेतों में नमी लौटने से बुआई और बागवानी में मदद मिलेगी। मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों तक और बारिश का अनुमान जताया है। प्रशासन ने लोगों से सतर्क रहने की अपील की है।